जी वीडियो देखिए ध्यान से। जानवरों की तरह बाल आप बना देखना रखा इसको है कितना तूने। डांट पड़ता है इसे। कम से कम इनमें कंघी तो कर लिया कर। ओ भाई अरे पापा साहब, आज इन थोड़ा बालों में कम डांटो, इलेक्ट्रिक कम कंघी डांटो। करूंगा। इलेक्ट्रिक कंघी। हाँ आप देखना पापा। क्या होता है, इलेक्ट्रिसिटी लगा के केस देखो झाड़ रहा पापा है। हो गई कंघी। अरे बेटा आहा, तू तो किसी हीरो से कम नहीं लग रहा कमाल है। लग रहा है भाई। आप देखना इलेक्ट्रिक कंघी अब वो चल उठा गया। आप ली। देखो अब छोटा मैं बच्चा भी कर किसी रहा है। हीरो से कम नहीं लगूंगा। अरे फट गई। अब क्या होता पापा है। क्या हुआ गुल्लू बेटा? फट गई ओ ये भाई मेरी साहब, इलेक्ट्रिक तो केस कंघी। में कर फंस क्या गया। रहा था तू? हीरो बन रहा था। अब एक ही तरीके से निकलेगा ये। कौन था तली का? मेरे बाल